देखिए गाइस, मेरा वफादार कुत्ता मिल गया आज। इसको कुछ साल पहले खिलाए थे, कुछ बहुत बीमार था, इसको थोड़ा दिखाए थे। आज हमको पहचान लिया है, तो इससे पूछे कि रास्ता हमको भटक गए हैं, रोड पर दिखा दो। साथ में जा रहा, आगे आगे चल रहा, पीछे से मेरे को मैं चल रहा हूँ। अभी इसको रुकने बोलूँगा तो ये रुक जाएगा। चलो इधर से ही जाना है। हाँ हाँ, पीछे पीछे आ रहा हूँ, चलो। और बताओ, तुम्हारा भाई बहन कैसा है? शादी उदी किया रे? चलो चलो, जा रहे हैं। क्या हुआ? चलो। अरे हमको तुम पहचान लिया, यही बहुत बड़ा बात है। हाँ चलो। और बताओ, कौन नाला से नहा के आ रहे हो? क्या हो गया? चलो। अरे हम आ रहे हैं, पीछे पीछे, हड़बड़ाने का नहीं है। तो गाइस देखिए, मेन रोड ये दिखा दिया है। वफादार कुत्ता है हमारा। देखिए, मेन रोड मिल गया मेरे को। तो अब यहाँ से चला जाऊँ और आगे तक चलोगे? चलो। पूरा 4 लाइन दिखा दोगे क्या? चले जाऊँ अभी और चलो। गोर लगी नानी। तो गाइस देखिए, आखिर की रोड दिखा ही दिया। चाहने वाले तो इधर दिखाओ, इसको दिखाओ। तो अब घर जाऊं? चलोगे? अरे घर चलोगे? हाँ हाँ, मैं देख लिया हूँ, अब चला जाऊंगा। ठीक है। तो गाइस देख सकते हैं कितना वफादार है। रोड आखिर के दिखा दिया, हम लोग भटक गए थे। चलो ठीक है, चलता हूँ, अपना ख्याल रखना। बाय, लव यू। ठीक है गाइस, अपना ख्याल रखना।